एसी में आइसिंग की प्रॉब्लम आ रही थी। तो इन्होंने खोलने के बाद चेक किया और इनकी समझ में कुछ आया नहीं। फिर इन्होंने क्या है कि अपनी टीम की हेल्प ली और प्रोफेशनल को बुलवाया। उन्होंने चेक किया और ये प्रोफेशनल बंदे हैं। इन्होंने चेक किया कि इसका जो ब्लोअर है, ब्लोअर की वजह से इसमें आइसिंग की प्रॉब्लम आ रही थी और ब्लोअर की स्पीड थोड़ी स्लो थी। तो क्या है, कैपेसिटर चेंज किया और प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। और देखिए खुशी इनकी अब बिल्कुल